बहादुर चिड़िया और कैटरपिलर। एक समय की बात है, एक छोटा सा जंगल था जहां हर प्रकार के जीव जंतु रहते थे। वहां एक छोटी सी चिड़िया भी रहती थी जिसका नाम रानी था। रानी एक छोटी सी पक्षी थी जिसके रंगीन पंख थे, हमेशा मुस्कुराती रहती थी और सभी जंगल के जीवों की प्रिय थी। एक दिन सुबह, जब रानी एक पेड़ की शाख पर बैठी थी, उसने जंगल के बुजुर्ग जीवों के बीच एक बातचीत सुनी। उन्हें आने वाले सर्दी के लिए चिंता थी, क्योंकि इस बार सर्दी बहुत ज्यादा तेज होने की उम्मीद थी। खाना बहुत कम होने वाला था और सभी परेशान थे कि कैसे वे जीवित रहेंगे। रानी को अपने दोस्तों की मदद करने का तेज जज्बा था। उसने सोचा और सोचा और फिर उसने एक योजना बनाई। उसने फैसला किया कि वह दक्षिण की ओर उड़ान भरकर जाएगी ताकि वह कुछ बीज और बेरीज लेकर जंगल में उगा सके। यह एक बहादुराना इरादा था और सभी ने उसके हौसले को सराहा। अपने कंधे पर एक छोटा सा झूला लटकाकर रानी ने अपना सफर प्रारंभ किया। रास्ता लंबा था और उसने कई मुश्किलें आनी थी। उसने नदियों को पार किया, तूफानों से बचा और अंधेरी रातों में उड़ान भरी। लेकिन रानी अपने दोस्तों के लिए खाना लाने का इरादा कभी नहीं छोड़ा। हफ्तों के सफर के बाद रानी एक मैदान पाकर बहुत खुश हुई, जहां रसीले बेरीज और बीज भरे थे। उसने अपना झोला भर लिया और इतना खाना भर दिया जितना वह ले सकती थी। अचानक उसने एक नजदीकी झाड़ी से आवाज सुनी। कृपया करके मिस्टर चिड़िया, क्या आप मुझे थोड़ा सा खाना दे सकती हैं? एक कमजोर कैटरपिलर ने कहा। रानी ने देखा कि कैटरपिलर भूख से तड़प रही थी और उसे खाना ढूंढने की शक्ति नहीं थी। रानी का दिल भर गया और उसने फैसला किया कि वह अपना खाना कैटरपिलर के साथ साझा करेगी। बिल्कुल, उसने कहा, जितना आपको चाहिए ले लो। कैटरपिलर ने रानी की मदद के लिए धन्यवाद अदा किया और उन्होंने साथ में भोजन किया। जब रानी चली जाने वाली थी, तो कैटरपिलर ने कहा, मैं वादा करता हूँ, मिस्टर चिड़िया, कि एक दिन मैं आपकी मेहरबानी का बदला अवश्य लूंगा। अब रानी का झूला थोड़ा हल्का हो गया था, लेकिन उसने अपने जंगल लौटने का सफर जारी रखा। उसने और भी मुश्किलें का सामना किया, लेकिन कभी भी हार नहीं मानी। अंत में वह अपने दोस्तों के लिए खाना लेकर वापस आई। उसके दोस्त खुश थे। कई दिन बीत गए। एक दिन जंगल में तेज तूफान आया और सब जानवरों के घोंसले टूट फूट गए। सभी बहुत दुखी हो गए। रानी और रानी के दोस्त भी बीमार हो गए और सर्दी के मारे ठिठुरने लगे, भूख प्यास से तड़पने लगे। तभी उन्हें एक फरिश्ता दिखाई देता है जो उनके लिए खाना लेके आ रहा था। रानी और उसके दोस्तों ने उसका दिया, खाना खाया और ताकत को वापस महसूस किया। उन्होंने जब फरिश्ते से पूछा, तुम कौन हो, तो उसने कहा, मैं वही कैटरपिलर हूँ जिसकी तुमने मदद की थी। मैं तुम्हारी परीक्षा ले रहा था उस वक्त। ये सुनकर रानी बहुत खुश हुई। उस फरिश्ते ने उनके सभी घर अपनी शक्ति से वापस बना दिए। सभी ने रानी की बहादुरी को सराहा और उसका स्नेह देखकर वह गर्वित हो गए। उसने बताया कि सच्ची दोस्ती का मतलब यही होता है कि आप दूसरों की मदद करते हैं जब उनको आपकी मदद की आवश्यकता होती है। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें दूसरों की मदद करने का गुण अपने जीवन में शामिल करना चाहिए और सच्ची दोस्ती का मतलब होता है कि हम एक दूसरे के साथ खड़े रहते हैं, चाहे जीवन की किसी भी मुश्किल स्थिति में। दोस्तों, सब्सक्राइब और लाइक करें ताकि हमें हमारी मेहनत का फल मिलता रहे। अगर आपकी किसी बुक की कहानी समझ नहीं आती
या आप उस कहानी का वीडियो बनवाना चाहते हैं तो कमेंट में मैसेज करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।